नमस्कार, अरुणाचल न्यूज 24/7 में आप सभी का स्वागत है। देखते हैं सुर्खियां। 28 से 30 नवंबर को आयोजित होने जा रही है अरुणाचल लिट फेस्टिवल 2018 और दुम्पोरिजो में आयोजित बीजेपी गौरव रैली समारोह। अब खबर विस्तार से। 28 से 30 नवंबर को प्रदेश के डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशंस आयोजित करने जा रहे हैं साहित्य का एक बड़ा महोत्सव अरुणाचल लिट फेस्ट 2018, जिसमें देश के साहित्य क्षेत्र से जुड़ी कई नामी और प्रसिद्ध लेखक एवं कवि आने वाले हैं। इस महोत्सव का मुख्य उद्देश्य अरुणाचल के स्थानीय नवोदित साहित्य में रुचि रखने वाले लेखक, साहित्यकार, कवि आदि को मंच प्रदान कराना है। इस 3 दिनों के साहित्य महोत्सव में प्रशंसित लेखकों और राज्य के नवोदित लेखकों के बीच साहित्य के कई सारे पहलुओं पर जानकारी का आदान प्रदान होगा और इस दौरान पोएट्री सेशन, शॉर्ट स्टोरी रीडिंग्स आदि के अलावा वहां आए प्रसिद्ध लेखकों द्वारा बुक साइनिंग भी की जाएगी। ये कार्यक्रम 28 से 30 नवंबर को ईटानगर के डीके कन्वेंशन सेंटर में आयोजित होगा। कहानी और कविता आदि लिखने में रुचि रखने वाले बच्चे और बड़ों सभी लोगों के लिए इस मौके का हिस्सा बनकर साहित्य के क्षेत्र में अनुभवित लोगों से जुड़कर उनसे इस क्षेत्र से जुड़ी कई अमूल्य ज्ञान प्राप्त करने का एक सुनहरा मौका है। The objective of this festival is basically to give a platform to the local authors, budding authors, writers and poets. We have so many of them here in Arunachal also. There will be an interface between the budding authors, our local authors, and the mainland authors. We have invited many of them, senior authors like Mark Tully, his wife Gillian Tully, who is also an internationally acclaimed author. She writes on strategic issues. And then there is one Mridula Garg. She is a famous Hindi poet, and she also writes in English. Then there are also very senior novelists from Assam also, including Dhruva Hazarika. And around 30 authors from the mainland are coming. Overall, we are expecting around 70 authors, including local authors, to participate in the 3-day event. And former Governor J.J. Singh, who has also written about his career in army, has also confirmed his participation. He is arriving on 28 to take part in the literature event. And we have also requested him to grace the valedictory function as chief guest. He has agreed. The Arunachal is poor in written literature, but we are very rich in oral tradition, oral literature, because the oral literature is the first part of a basic literature for any society. And in that sense, Arunachal is very rich. So we have accordingly planned our session schedule. There will be discussions on oral literature also, creative elements which are evident in our oral traditions. There are also language issues, script issues. We don't have a formal script in Arunachal as of now, excepting Bhuti language and this Khamti language. Most of the tribal communities in Arunachal Pradesh, including Adis, Nishis, Apatanis, they have adopted modified Roman script, but there are many technical issues. In order to discuss a throw light on these particular elements, we have also invited some linguists, but unfortunately, one of the most important and senior linguists in Northeast is Dr. Tabu Talib. He is from Guwahati. I also went to his home to request him. He was very much enthusiastic about the event, but unfortunately, he has a heart surgery on 27. That means tomorrow. So he will not be able to attend, but he has sent us a paper on script issues. Then we have also invited some linguists from RGU. So all aspects of our language, history, and our script issues are being discussed during the 3-day event. Similarly, there will be poetry recitation. Somebody may throw light on certain aspects of literature,
And we have also requested certain senior journalists, including Moji Riba, Thongam Rina, and also Jamuna Bini, to engage some of the prominent authors in a separate discussion. Thongam Rina will discuss with J.J. Singh, former governor. Then Moji Riba will talk with Mark Tully. Then Jamuna Bini will talk with Medulla Garg. And all local invitees, authors and poets, will also participate besides reciting their poems, short stories. This is just an idea of what we are planning to organize during the three-day event. With the great initiative of our director, some students from Assam, they are also participating. Two colleges, I believe, three colleges are participating, and one private college, Himalayan College. Students, they will also participate. Apart from that, we are targeting the senior students of all the government high secondary schools across the capital region. They are coming. They have confirmed their participation. So it will be a good program, good participation. And as already told by our director, sir, very eminent, very popular authors will be here in our land of rising sun. And we should make the best effort to ensure that they have not only a memorable stay, but also give us back something. They'll give us back something only if we are receptive to what they want to convey to us. In that way, let us spread the message that a very big occasion, a very important event is going to take place in our state from 28th to 30th November at TK Convention Center, which will be formally inaugurated by the IPR Minister, Bamon Felix. गत 24 नवंबर को दुमपोरिजो में भारतीय जनता पार्टी की केंद्र और प्रदेश में चार वर्ष से ज़्यादा पूरे करने के उपलक्ष्य में बीजेपी गौरव रैली का आयोजन हुआ, जिसमें 26 दुमपोरिजो के लोगों ने इस समारोह में भाग लिया। इस मौके पर 26 दुमपोरिजो के विधायक पांगा बागे, बीजेपी के कई कार्यकर्ता के साथ बीजेपी के स्टेट वाइस प्रेसिडेंट किपा बाबू, बीजेपी स्टेट स्पोक्स पर्सन तेची नेचा और असम राज्य के बीजेपी स्पोक्स पर्सन रामकृष्ण घोष भी कार्यक्रम का हिस्सा बने। सेंटर में हमारा भाजपा सरकार के पूरे चार साल आधा होने के बाद जो हमारा देश एक इंटरनेशनल लेवल में जो इमेज हम पाया है, जो पहचान हम पाया है, और देश के नागरिक के लिए हमारे नरेंद्र मोदी जी की सरकार और हमारे अमित शाह की लीडरशिप में हम गरीब गरीब तक खुशी को हम आज मना रहे हैं दुमपोरिजो पे। एट द सेम टाइम हमारे अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश में जो भाजपा सरकार को लीड किया है हमारा चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू जी और तपरगांव जी, उनके लीडरशिप में हमने आज दो साल में अरुणाचल में जो डेवलपमेंट कर पाया, जो एक बदलाव ला पाया, वो हमारे यहाँ की जनता को जो हम सुकून दे पाया, उनका हम आज सेलिब्रेशन कर रहे हैं, उनका आज हम जश्न मना रहे हैं। जब मैं 2003 नवंबर को सर्विस अरुणाचल प्रदेश सिविल सर्विस क्लियर करके दापोरिजो में मेरा पहले बार पोस्टिंग हुआ, उस समय मुझे मेरे लेट फादर, जो निशा साहब ने बताया, लेट पापा बागे का सोच विचार, उनके सोसाइटी में काम करने का तौर तरीका, समाज को सेवा करने की इच्छा के बारे में मुझे मेरा लेट ततरुली जी ने बताया और यहाँ के सभी लोग बताया। उस दिन से और उस साल से मेरे मन में एक इच्छा था कि अगर मौका मिले, अगर मुझे अपॉर्चुनिटी दिया जाए, तो मैं इस डिस्ट्रिक्ट का, इस कॉन्स्टिट्यूएंसी का मैं सेवा करूं, यही मेरा इच्छा था। जब दापोरिजो में 34 वोट से हार जीत फैसला हो रहा था, जब रागा में 24 वोट से हार जीत फैसला हो रहा था, हमारे दुमपोरिजो का नेता मुझे 1357 वोट से लीड करा के बड़ा एक जीत का साथ मुझे 2014 में एमएलए बनाया। उसके लिए मैं सभी, उस समय के सभी वोटर्स, सभी पब्लिक, सभी कार्यकर्ता, सभी वर्कर्स को मैं
और मेरा फैमिली की तरफ से तहे दिल से मैं आज धन्यवाद व्यक्त करता हूं। मैं कि हम बोला था कि डेवलपमेंट गांव से शुरू करके टाउन तक जाएंगे, तो हमारा यहां लगभग 76 बस्ती है। गौर जी, रामकृष्ण गौर जी, हमारे दुमपुरजो में लगभग 76 बस्ती है। जब इलेक्शन में आते समय हमने यह वादा किया था कि हमारा डेवलपमेंट गांव से शुरू करके टाउन तक पहुंचने ट्राई करेगा, अगर नहीं पहुंचा तो गांव में जरूर डेवलपमेंट होना चाहिए, क्योंकि मेरा विश्वास था कि 70% ऑफ दुमपुरजो का पॉपुलेशन गांव में रहता है और यहां 70% पॉपुलेशन गरीब लोग है, इसलिए डेवलपमेंट गरीब से शुरू होना चाहिए बोल के हमने वादा किया था। और हमारे लास्ट 4 साल में हमें अनफॉर्चुनेटली 2 मार्च का फॉर्म मिला, लेट कली के फूल के समय में 1 मार्च का फंड रिलीज हुआ और लेट पर प्रेजेंट पेमा कंडू साहब के लीडरशिप में 1 मार्च फंड रिलीज हुआ और ये 2 मार्च में हम 76 बस्ती में डेवलपमेंट कर पाया। उसका अचीवमेंट का जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है आपके सामने मैंने 15 अगस्त में रिलीज किया, तो ये हमारा सेकेंड एजेंडा था। टार्ड हमने बोला था कि कनेक्टिविटी, हम हर गाँव को रास्ता से जोड़ने का कोशिश करेगा, उसी दिशा में आज हमारा यहाँ स्पेशली अपर सेवन श्री में सबसे जो बड़ा इश्यूज था कि यहाँ से ईटानगर 327 किलोमीटर है, उन्हें उस रास्ता को छोटा करने के लिए जो नेशनल हाईवे मीर गेको से गरगामुख जो रोड अप्रूव हुआ है और अभी जो सर्वे लेवल चल रहा है जिसका डिस्टेंस 81 किलोमीटर है वो हम आज कर पाया, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा कनेक्टिविटी में एक अचीवमेंट था। और यहाँ में हमारे आरटीओ स्पेशली पेमा खांडू सरकार के सपोर्ट से और हमारे किरण जी का लीडरशिप का सपोर्ट से, हमारे मोदी जी का सपोर्ट से जो पीएम जयसवाल जो रोड सेंक्शन हुआ, आज तक दुमपुर में कभी इतना सेंक्शन नहीं हुआ है। हमारा यहाँ अब तक लवरी लगे को पीएम जयसवाल हम जोड़ रहे हैं, कूलों को जोड़ रहे हैं, हमारा यहाँ आज अरनालों को जोड़ रहे हैं, यहाँ पाजापारम को जोड़ रहे हैं, यहाँ रिची को जोड़ रहे हैं, यहाँ ओल्डीडा को जोड़ रहे हैं, यहाँ मुखी को जोड़ रहे हैं, यहाँ पानीमुरी को अकावे को तो पानीमुरी को जोड़ रहे हैं, हम पीएमजीएसवाई से होरो को जोड़ रहे हैं, हम पीएमजीएसवाई से बेलो से दीपक जोड़ रहे हैं, हम पीएमजीएसवाई से सिवनसी ब्रिज पॉइंट से सिगी का रोड इंप्रूवमेंट करने जा रहे हैं और ऐसा यहाँ लगभग मोर देन 17 पीएमजीएसवाई प्रोजेक्ट चल रहा है जिसका मनी वैल्यू में गिना जाने से मोर देन 126 करोड़ का है। इतना बड़ा प्रोजेक्ट हमारा दुमपुर में आ चुका है, तो इस तरह से हम कनेक्टिविटी में काम किया। फिर हमारा पास जो मेजर इशू था वो था अनएम्प्लॉयमेंट। अनएम्प्लॉयमेंट लास्ट 15 साल में इतना ज्यादा हो गया था कि ये हमारे इलेक्शन में बहुत बड़ा इशू था, तो उसी दिशा में हमने पब्लिक को वादा किया था कि अनएम्प्लॉयमेंट को मैं 3 कैटेगरी में कैटेगराइज करेंगे, एक इलिटरेट अनएम्प्लॉयड यूथ, एक ड्रॉप आउट अनएम्प्लॉयड यूथ और एक एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड यूथ। जो समाज के सबसे जो इश्यूज था वो है ड्रॉप आउट अनएम्प्लॉयड यूथ, उसके लिए मैंने जो फॉर्मूला निकला था सॉल्व करने के लिए वो था कि एमएलए लेट का 20% को मैं इस अनएम्प्लॉयमेंट यूथ को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए मैं प्रोविजन रखूंगा और आज उसी स्कीम के अंदर से हमारा यहाँ आप जो प्रोग्रेस रिपोर्ट आपने आज जो निकाला है, यहाँ में आपको 5 ऐसा लड़का शख्स मिलेगा जो टेम्पो थ्रो डिस स्कीम से मिला है। हम यहाँ से टेम्पो खरीद दिया बहुत लोगों को, या हम टाटा मोबाइल ले दिया बहुत लोगों को, इस स्कीम से मैं सुमो ले दिया हूँ, इस स्कीम से मैं छोटा छोटा होटल रेस्टोरेंट खोलने का फाइनेंशियल सपोर्ट दिया हूँ, इस स्कीम से मैं साइबर कैब खोलने का सपोर्ट किया हूँ, इस स्कीम से मैं ग्रोसरी शॉप खोलने का सपोर्ट किया, लगभग अब तक 27 ऐसा बेनिफिशियरीज मिला है तो इस स्कीम से। वेयर एज अगर आप लास्ट 25 ईयर्स में यहाँ एमएलए था उस समय का आप गिनेगा तो एक भी नाम नहीं आएगा। आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए अरुणाचल न्यूज 24/7। नमस्कार।